हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। वेलकम बैक टू आवर चैनल। सो आज हम जा रहे थे बाहर। आज हमारा था डे आउट। ईसा और मेरी बेस्ट फ्रेंड की सेम डे बर्थडे होती है 3 सितंबर को। सो वो अपनी बर्थडे ट्रीट देने के लिए हमें लेके जा रही थी कैफ़े बॉन एपेटिट। बट भाई ईसा भी मेरे साथ गया था क्योंकि ईसा ने नए काम स्टार्ट कर दिए। ईसा रोना धोना मचा देता अगर मैं उसको छोड़ के चुपके से भी निकल जाऊँ घर से बाहर। बट ईसा ने बिल्कुल तंग नहीं किया। ईसा अच्छे बच्चों की तरह बैठ गया था। फाइनली इतने लंबे रास्ते के बाद हम अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच गए थे। खैर हम अपने एक्सपेक्टेड टाइम पे पहुंच गए थे कैफ़े में। तो भाई हम कैफ़े में एंटर हो गए। ईसा वाज द फर्स्ट वन टू एंटर और जी हम लोग ही सिर्फ कैफ़े में थे और कोई भी नहीं था। हालांकि वीकेंड था। काफ़ी शॉकिंग था कि कोई भी कस्टमर नहीं था बट स्टिल खैर अच्छी बात है। हम अकेले थे, हमने फुल एंजॉय किया। ईसा भाई बहुत एंजॉय कर रहे थे। पहले तो उन्होंने एक्सप्लोर किया कि भाई ऊपर फ्लोर पे क्या है, बेसमेंट में क्या है, और उसके बाद अपने मिशन पे लग गए। सेटअप छोटा था बट काफ़ी अच्छा था, क्यूट सा था, एस्थेटिक वाइब्स आ रही थी इससे। सो एक कॉर्नर पे इन्होंने पूरा बर्थडे सेलिब्रेशन का एरिया बनाया हुआ था, उसको प्यारे तरीके से डेकोरेट भी किया हुआ था। और ईसा इधर जा रहा था, मुझे था यार ईसा कहीं कोई चीज़ को हाथ ना लगा दे, कुछ गिरा विरा ना दे। बट अल्हम्दुलिल्लाह ईसा डिडंट डू एनीथिंग। ईसा बहुत अच्छे बच्चे की तरह रहा पूरे टाइम। हम तो पार्टी करने आए थे और इन लोगों ने काफ़ी लवी डवी सॉन्ग लगाए हुए थे, तो इन्होंने हमारी बातें सुन ली और इन्होंने आके हमें रिमोट दे दिया कि मैम आप अपनी मर्ज़ी के गाने लगा लें। सो भाई उन्होंने हमारी टेबल सेट करना स्टार्ट कर दी थी, कटलरीज वगैरह ला के रख दिए थे। बट ईसा ने उनमें से स्ट्रॉज निकाले क्योंकि ईसा इज़ अ ह्यूज फैन ऑफ स्ट्रॉज। वो अपनी ड्रिंक दूसरों की ड्रिंक से भी स्ट्रॉ ले लेता है कि भाई मुझे स्ट्रॉ दे दो, मैं खेल लूँ उनसे। सो हमारा खाना आ गया था। एक थी हमारी ट्विन स्टेक, एक था ड्राई टोमेटो पास्ता और एक था पार्टी प्लेटर। खाने की अगर बात की जाए तो खाना वॉज नॉट टू बैड बट नॉट टू गुड। बस एवरेज खाना था टेस्ट वाइज। किसी ने खाना एंजॉय किया हो या ना किया हो बट ईसा ने एंजॉय किया था अल्हम्दुलिल्लाह। सो भाई इसके आगे मैंने कहा यार पहले मैं खाना खा लेती हूँ, उसके बाद ही कुछ रिकॉर्ड करूँगी क्योंकि भूख काफ़ी लगी हुई थी। क्योंकि ऑर्डर ऑलरेडी लेट आया था हमारा, तो बस खाना खाना था और बहुत सारा खाना था। मैंने एकदम से देखा ईसा मेरे बराबर से कहाँ गया। देखा तो वो ज़मीन पे लेटा हुआ था। खाना खा के एक्स्ट्रा फुल हो गया था कि बैठने की हमारे अंदर हिम्मत बिल्कुल भी नहीं थी और ईसा ने बगैर किसी का लिहाज के ज़मीन पे लेट गया। सब चीज़ों से फारिग होकर हम वापस ऊपर आ गए और अपनी गाड़ी का इंतज़ार करने लग गए। तो ईसा की नज़र इस एक्वेरियम पे चली गई और ईसा ने छोटी छोटी फिशेस को सबको शार्क बना दिया। तो ये सारी बेबी शार्क्स थे ईसा के लिए। जब तक गाड़ी नहीं आई ईसा इधर ही बेबी शार्क करता रहा और जब गाड़ी आ गई तो भी ईसा रेडी नहीं था जाने को। ईसा इतना एंजॉय कर रहा था एक्वेरियम का व्यू। आज का मिनी व्लॉग यहीं तक था। आई होप आप सबको पसंद आएगा। डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल। बाय बाय।